Hello and welcome to P-Guru's channel. I'm your host, Sri Iyer. Because of some technical difficulties, we are unable to get the video feed of Shankar Singh Wagela ji, but he is on the phone. He will be joining us on audio. Shankar Singh Wagela ji, namaskar and welcome to P-Guru's channel. Thank you very much. Aapko bhi namaskar meri aur se. Thank you so much, sir. Aapki awaaz bilkul clear sunai de rahi hai. Main yahan par viewers, please bear with us while we figure out. आपकी थोड़ी सी आवाज बारीक सुनाई दे रही है वगैरह साहब, आपको जो वॉल्यूम कंट्रोल है उसको मैक्सिमम कर सकते हैं आप? मैक्सिमम ही है अभी. अच्छा, ठीक है ठीक है, ओके, नो प्रॉब्लम. आई थिंक कोई बात नहीं सर जी. मैं आई एम चेकिंग विथ माई टेक्निकल यूनिट, वो लोग कह रहे हैं कि ठीक है, तो वील कंटिन्यू फ्रॉम हियर सर. या तो viewers, before we join, we invite Wagela ji, I want to just tell you about Sri Wagela's distinguished career in politics. Shankar Singh Wagela ji started his political career with the Jan Sangh Party, which later merged with the Janata Party in 1977. After the Janata Party split into various factions, Wagela ji became a senior leader in the Bharatiya Janata Party. In 1996, he broke away from the BJP and formed the Rashtriya Janata Party. He served as the Chief Minister of Gujarat from 1996 to 1997. Later, his party merged with the Indian National Congress. On July 21, 2017, he left Congress and resigned from the post of the Leader of Opposition. He formed a new outfit, Jan Vikalp Morcha, which contested in the 2017 elections. He is currently a member of the National Congress Party. I'm not 100% sure if he's still a member. We will check that in just a moment when I invite him to explain this or clarify this. He was also the Union Cabinet Minister of Textiles from 2004 to 2009 in the first Manmohan Singh cabinet. Sir, you have a very distinguished career. Namaskar, and please correct me if you are currently with the NCP or you are not, sir. I'm not with the NCP now, please. Oh, so you are not with the NCP. So essentially, you are you're no longer with any national party. And so currently, what are you planning on doing, sir, before we go into the topic of your friend Ahmed Patel? See, I am going to form a new party named by Praja Shakti Democratic Party. It already registered in Government of India's Election Commission. Let me hope for better. In near future, I am going to contest all local sub-government elections and coming assembly in 2022. Sarji, ek aur baar boliye, Praja Shakti Democratic Party. Yeah, please. Yeah. Already registered in the Election Commission, Government of India. Oh, wonderful, sir. Wonderful. So, with so much experience in Gujarat politics, what is your first recollection of Ahmed Patel? He Ahmed bhai, bahut achhe aadmi, dildar aadmi, achhe relation rakhne wala aadmi, maine bahut kam dekhe hai. Main 77 mein hum dono parliament mein saath mein the. वो यंगेस्ट आदमी एमपी थे उस समय. मैं जनता पार्टी में मोरारजी भाई देसाई सबसे बड़े थे और उस समय मेरी उम्र सबसे छोटी थी विद इन जनता पार्टी एमपी. जब मैं भरूच जाता था तो आई वाज गोइंग टू विजिट अहमद भाई रेसिडेंस, वहाँ डिनर भी लेता था, सोता भी वही था. इतने हमारे अच्छे रिलेशन पार्टी ऑपोजिट होने के बावजूद भी, मतलब कि अहमद भाई एज अ ह्यूमन बीइंग वेरी जेंटलमैन और रिलेशन के आदमी. और मैं समझता हूँ कि इंडियन पॉलिटिक्स में ऐसा पीआरओ रखने वाला पॉलिटिशियन आज के दिन में कोई नहीं है जिसको सब पार्टी से अच्छे ताल्लुकात हो. वो अहमद भाई की हमारी कैरियर पार्लियामेंट की एक ही साथ 1977 में शुरू हुई थी. सो आप उनके कोलीग भी रहे हैं थोड़े दिन के लिए कांग्रेस में, जब आप शायद नेशनल यानी कैबिनेट मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह जी के गवर्नमेंट में, तो आपका कैसा रहा उस एक्सपीरियंस जब आप कांग्रेस के कैबिनेट में थे? देखिए, मेरी विद इन कांग्रेस 20 साल में कांग्रेस में, थोड़े समय के लिए नहीं, आई पास 20 इयर्स इन कांग्रेस पार्टी, मोर देन 22 इयर्स आई से. तो उसमें अहमद भाई का रोल जो रहा वो ट्रबल शूटर का रोल. कोई भी प्रॉब्लम हो
उस समय सब दुखों की एक दवा, इसका नाम है अहमद भाई पटेल। और इतने लो प्रोफाइल पब्लिक लाइफ में आमतौर पर लोग एम्बिशियस होते हैं, कहीं ना कहीं टीवी में, प्रेस में, प्रिंट मीडिया, ये मीडिया, वो मीडिया, मिनिस्टर बनना, वो बनना। अहमद भाई पटेल कभी मंत्री बनने के चक्कर में नहीं थे, न वो मीडिया के आदमी थे, न प्रेस में जाते थे। वो अगर चाहते तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के राष्ट्रपति, जिसको हम कहते हैं हिंदुस्तान के, वो राष्ट्रपति बन सकते थे, लेकिन कभी इन्होंने इच्छा नहीं जताई। और जब इंदिरा जी थी 77 से पहले, तब जो मिडल मैन था वो मैडम का ये कहना है, मैडम चाहती है, मैडम विशेष, ये परंपरा जो रही वो सोनिया गांधी जब हमारी कांग्रेस पार्टी की अध्यक्ष बनी थी और इसके पहले भी, तो सोनिया जी की इच्छा है या मैडम विशेष, वो रोल प्ले करने का अहमद भाई के हाथ में आया। यानी कि सोनिया जी का ये कहना है, आप ये करिए, ये मत करिए। इतना ही नहीं, अगर कोई आदमी वेरिफिकेशन करना चाहे मैडम गांधी से कि अहमद भाई ने ये कहा है, तो वो बात सही निकलती थी। इतना इतना क्लियर कट आदमी, लॉयल टू द चेयर, लॉयल टू द मैडम गांधी परिवार। ऐसे ऐसे कम लोग होते हैं पब्लिक लाइफ में जो मंत्री भी बनना चाहे, मीडिया में नाम भी ना आए, एकदम लो प्रोफाइल, एकदम लो प्रोफाइल। और ह्यूमन टच इनका, यानी कि कोई भी दुखी कार्यकर्ता अगर अहमद पटेल के पास जाता है, रोता हुआ कार्यकर्ता हंसता हुआ वापस आता था। इतना ही नहीं, कोई बीमार आदमी है तो उसको मालूम भी ना पड़े, इसका उसका मेडिकल बिल पे करना, उसके पॉकेट में 5-10 हज़ार रुपये डाल देना। कोई स्वर्गवासी हो गया है तो एक आध महीने के बाद भी वहाँ वो जाते थे, इसके घर जाना, सांत्वना के, आश्वासन के दो लफ्ज़ कहना। यानी कि ऐसे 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 सबसे पर्सनल संबंध रखने वाले पॉलिटिशियन, मैंने समझता है इंडिया या इंडिया के बाहर भी ऐसे लोग होंगे। अहमद भाई वाज़ अ यूनिक पॉलिटिशियन, यूनिक जेंटलमैन। तो मैं अब और ज़रा पीछे जाना चाहता हूँ समय में, तो वॉट वॉज सो स्पेशल अबाउट अहमद जी दैट प्रोपेल्ड हिम टू at such a young age to become the parliamentary secretary to PM Rajiv Gandhi ji? वो कब कैसे मुलाकात हुई उन दोनों की? देखिए, वो तो 77 में इंदिरा जी की इच्छा थी कि कोई यंग मुस्लिम कैंडिडेट हमको चाहिए गुजरात में कंटेस्ट करवाने के लिए। अच्छा, देखिए वो जनता पार्टी का इलेक्शन था, इसमें मतलब कि कांग्रेस ने बहुत खराब ढंग से लूज किया था और जनता गवर्नमेंट बनी थी 77 में। लेकिन अहमद भाई जो हमारे हरीशी थे महिला, और वो लोगों ने मिलकर मैडम यानी कि इंदिरा जी को ये कहा कि एक अहमद भाई पटेल एक तहसील के पंचायत के अध्यक्ष है, अच्छा लड़का है, क्रिकेटर है, वेरी यंग है, उसको आप खड़ा करिए, हम उसको जिताएंगे। वो जिताने के बाद जब इंदिरा जी का स्वर्गवास हुआ 84 में, राजीव गांधी जब देश के प्रधानमंत्री बने, तब इन्होंने 3 पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बनाए थे। इनको हम अमर, अकबर, एंथनी कहते थे। अमर यानी कि हमारे अरुण सिंह जी थे, और एंथनी मतलब कि ऑस्कर फर्नांडिस थे, और अकबर हमारे अहमद भाई पटेल थे। अमर, अकबर, एंथनी, ये तीनों को हम, जब राजीव जी ने इनको तीनों को बनाए, तब हम इनको अमर, अकबर, एंथनी कहते थे। अहमद भाई की कैरियर पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बनने से राजीव गांधी के काफ़ी नजीक गए। इतना नहीं, पूरा मतलब अंदर की गवर्नमेंट की सिस्टम के भी जानकार हुए, और उसका पूरा रोल राजीव गांधी का स्वर्गवास होने के बावजूद भी गांधी फैमिली की चिंता को एक व्यक्ति ने की है तो इन्होंने, और दूसरा कैप्टन सतीश शर्मा जो राजीव गांधी के दोस्त थे, यानी कि बच्चों की पढ़ाई हो, सोनिया जी का मतलब भाषण करना है तो भाषण क्या करना, इनको कपड़े कैसे पहनना, दुनिया भर का मतलब प्रोजेक्शन जिसको हम कहते हैं। इतना ही नहीं, मैडम गांधी को अध्यक्ष बनाने के लिए मनाना, राजीव जी के बाद सीताराम केसरी जी अध्यक्ष थे कांग्रेस पार्टी के, इलेक्टेड प्रेसिडेंट थे, इनकी जगह सोनिया जी को अध्यक्ष बनाना, मैं समझता हूँ कि बहुत डिफिकल्ट काम था। अहमद पटेल ने वो काम अच्छे ढंग से मैडम को समझा कर कि मैडम आप स्वीकारिए, गांधी फैमिली की आवश्यकता है, आज आपका नाम रखिए, हम काम करेंगे। यानी कि नाम मैडम का आगे होगा, काम हम करेंगे। और काम में कोई दुखी होता है तो सीधा अहमद भाई को पकड़ता, और अहमद भाई उसको सुखी करते, उसका प्रॉब्लम सॉल्व करते। ऐसे सीधे आदमी थे, बहुत सीधे, मतलब कि किसी के दुख में भाग लेना वो इनका स्वभाव था। सो इज इट रॉन्ग टू से दैट अहमद पटेल हैज बीन द इयर्स एंड आईज ऑफ सोनिया गांधी जी? उनके आंख और कान थे वो? ऑफ कोर्स, नॉट ओनली दैट, अहमद पटेल ही डोंट वांट एनीथिंग फ्रॉम गवर्नमेंट, एनीथिंग फ्रॉम मैडम गांधी, ओनली लॉयल्टी। एंड व्हेनेवर मैडम सेज
Actually, Ahmed bhai was sleeping at about 2 a.m., 3 a.m., 1 p.m., 1 a.m., like that. And early morning, if then Janpath wants Ahmed Patel for some meeting, at 8 a.m., he has to attend the meeting at 10, Janpath 11. He never thought regarding his health, his family. अपने परिवार की चिंता नहीं की है कभी इन्होंने और अपनी हेल्थ की तो चिंता की ही नहीं है। 2 बजे तक जाकर काम करने वाला पॉलिटिशियन अगर सुबह 8 बजे जाकर भागता है पार्लियामेंट अटेंड करनी है और वो भी लो प्रोफाइल रखकर और रिजल्ट ओरिएंटेड यानी कि मैडम का कोई भी हो तो उसको रिजल्ट देना है, ऐसा ही नहीं सिर्फ बात कन्वे करना है, सुनना ऐसा नहीं, सुनने के बाद मैडम जो चाहती है वो रिजल्ट देना, वो बहुत बड़ी बात है। इसलिए सोनिया जी के हाथ पैर इनके कान जो भी आप कहिए आंखें सब कुछ अहमद पटेल थे। धन्यवाद जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मेरी ऐसी है कि वो ही हैज बीन क्रेडिटेड एज बीइंग द मास्टरमाइंड ऑफ मेनी कांग्रेस विक्ट्रीज, लेकिन अगर आप पिछले 30 साल से देखेंगे गुजरात में तो गुजरात में कांग्रेस कभी नहीं आ सका, ये क्या कारण हो सकती है? देखिए गुजरात में ड्यू टू बीजेपी इनका एजेंडा रहा हिंदू, हिंदू एजेंडा और बेसिकली गुजरात इज अ राइट आइडियोलॉजिकल स्टेट और राइट आइडियोलॉजिकल स्टेट के हिसाब से जितने भी हिंदुस्तान के रिलीजियस लीडर है इन सबका हेडक्वार्टर पैसा यहाँ से बटोर करना, लोगों को यहाँ से अपने अंधे भक्त बनाना, सब राइट आइडियोलॉजी के हिसाब से हिंदुस्तान के जितने धार्मिक लोग रहे सबका हेडक्वार्टर गुजरात रहा और इस हिसाब से हिंदू धर्म के हिसाब से गुजरात स्टॉन्च रहा और हिंदू मुस्लिम करने कह रहे कि हिंदू मतलब मेजोरिटी, मुस्लिम मतलब माइनॉरिटी और कांग्रेस के ऊपर अपने भाषणों से माइनॉरिटी का थप्पा लगा दिया बीजेपी ने, यानी कि ऐसे भाषण करना कि आपके घर गाड़ी है, आपके घर बंगला है, जवान लड़का है, अगर शाम को लड़का घर वापस नहीं आएगा तो क्या होगा, मैं हूँ तो आपका लड़का वापस आता, ऐसे ऐसे भाषण करके लोगों का दिमाग टेढ़ा करना, गंदा करना, एंटी मुस्लिम बनाना, इस हिसाब से लोगों ने बीजेपी की मार्केटिंग के हिसाब से वोट दिया बीजेपी को। तो अब मैं आपको एक दूसरी दृष्टिकोण से इसको दिखाता हूं। तो ये माना जाता है कि ये मुसलमान और कांग्रेस पार्टी के बीच के ब्रिज थे और इनकी जो पकड़ थी मद्रासास पर और हार्डलाइन इस्लामिक थॉट पर, तो इसके वजह से कांग्रेस को इस्लामिक पार्टी या मुस्लिम लीनिंग पार्टी की नाम को दिया धब्बा लग गया था, उसका क्या विचार है आपको उस पर? क्या ऐसा ऐसा देखिए वो गुजरात के इलेक्शन में मियां मुशर्रफ यानी कि पाकिस्तान के प्रेसिडेंट कैंपेन में कहां आते हैं, बीजेपी ने अपने 2007 के इलेक्शन में मियां मुशर्रफ यानी कि ऐसा प्रचार, गंदा प्रचार, और अहमद भाई बाय द वे ही वाज अ मुस्लिम, His name was, nickname was Babu Bhai Patel. We were knowing Ahmed Patel as a Babu Bhai Patel. There's a Hindu name. And Babu Bhai Patel can't be a staunch Muslim. And naturally, he was never a staunch or pro-madrasa or pro-Islamic tight compartment. No. He was very generous. और अपने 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 मतलब कि फोरहेड पर कोई टीला भी करता है, टीका करता है तो टीका भी करवाते थे, हाथ में जो बातें हैं हम अच्छी उसके लिए वो भी वो बंधवाने के लिए राजी रहते थे, मतलब कि हिंदू कल्चर, हिंदू परंपरा जो भी हो वो स्वीकार करते थे, बीइंग अ मुस्लिम कोई कभी हर्ज नहीं रहा इनको, मंदिर में भी जाते थे, कभी मंदिर में जाना सबके साथ वो भी जाते थे, ही वाज नॉट अ स्टॉन्च मुस्लिम। हाँ नहीं नहीं मैं वो बात नहीं कह रहा हूँ कि उनकी जो पकड़ थी मद्रासास पर, जो कि लोग मानते हैं कि इनकी ही वॉज द हेड ऑफ ऑल द मद्रासास, और आप जानते हैं मद्रासास में कितनी रेडिकल इस्लामिक टीचिंग होती है, आजकल तो बहुत ही खराब हो गया है, शायद पलट रहा है, मुझे पता नहीं है, मैं तो जाता नहीं हूँ, लेकिन जो मैं इसका ये जो इम्प्रेशन जो बन गई है कि ये मद्रासास के हेड थे, इसका क्या विचार है आपका? नहीं, इनके घर अगर जहाँ पीरामल जो अपना घर है ना, अपना घर तो इन्होंने हॉस्पिटल के लिए डोनेशन में दे दिया, लेकिन घर के आगे ही एक मदरसा का बहुत अच्छा बिल्डिंग, बहुत अच्छी स्कूल वहाँ आज भी है पीरामल में, जहाँ वो जन्मे और वहाँ अभी मतलब रहते हैं, वहाँ अंकलेश्वर भरूच के पास वहाँ मदरसा स्कूल, बहुत अच्छी स्कूल, आज भी वहाँ बहुत अच्छा बिल्डिंग है, अभी भी है वहाँ। तो ऐसा माना जाता है कि ही वॉज द फर्स्ट पर्सन टू मीट प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह व्हेन ही केम बैक
फ्रॉम मीटिंग शर्मन शेख इन इजिप्ट. तो ये आने के बाद जब ये उतरे थे जहाज से, तो उनसे मिलने वाले पहले शख्स अहमद भाई पटेल थे, और उन्होंने मनमोहन सिंह जी को कहा कि ये जो पाकिस्तान का नाम है एपिक सेंटर ऑफ टेरर, इसको आप बात ना करें. और उनके बाद उसके बाद मनमोहन सिंह जी ने पाकिस्तान का नाम लिया ही नहीं. तो ये ऐसा लगता है कि ये बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर को भी कहते थे कि आप इस तरह से कीजिए. ऐसा नहीं है. देखिए, प्राइम मिनिस्टर को तो मैडम की बात को कन्वे करना होता है ना, तब वो कन्वे करते थे. और मनमोहन सिंह जी वाज अ वेरी लो पॉलिटिशियन, वो पॉलिटिशियन थे नहीं. हाँ. He was a very gold medalist और very bureaucrat economist. दुनिया के सबसे A1 अगर अगर economist को किसी को कहे तो वो डॉक्टर मनमोहन सिंह जी है. तो इनको तो कहने का सवाल ही नहीं. वो पॉलिटिकल लैंग्वेज मनमोहन सिंह जी जानते ही नहीं है. कभी पॉलिटिकल भाषण नहीं बोलते. वो इतना लो प्रोफाइल, इतना धीमे बोलने वाले प्रधानमंत्री, जिनका बोलने का एक मतलब होता था कि यानी कि इंडियन इकोनॉमी को मेंटेन करने में 2004 से 2014 तक मेन रिकॉर्ड. अगर वो नहीं होते तो इकोनॉमी बहुत डाउन होती. यानी कि इनको कहना कि पाकिस्तान का नाम मत लीजिए या ऐसा कभी नहीं होता है. नहीं, अहमद भाई कभी ऐसे अथॉरिटी नहीं थे कि वो जानते थे किसको क्या कहना. अगर मैडम की ओर से कन्वे करना है तो जरूर कन्वे करते थे. और कन्वे करने वाला अगर चाहता मैडम से कन्फर्म करने के लिए, वो कन्फर्म भी कर सकते थे. ऐसा नहीं कि मैडम ने नाम पर कह, नहीं, मैडम ने कहा है तब कहना है. मैडम के नाम का दुरुपयोग कभी नहीं करना है. सो धन्यवाद जी. मेरा अगला प्रश्न यह है कि ये माना जाता है कि ये जो 10 साल की यूपीए की सरकार थी, इसको जुड़कर एकजुट रखने की काम ये निभाते थे. और जब ऑपोजिशन में गई कांग्रेस पार्टी, तब भी इस पार्टी को एक वन पार्टी वन वॉइस की तरह से एकजुट करके रखते थे. क्या आप ये मानते हैं कि अहमद पटेल जी ऐसे ग्लू थे, ऐसे गम थे, जो कि बाकी पूरे जो डिविजन्स हैं यूपीए में, सब इन्हीं के पास, इनके वजह से ये एकजुट बनकर रहा था? देखिए, वो अगर मायावती जी को कोई प्रॉब्लम है तो अहमद भाई जाते मायावती जी के घर. मायावती जी इनको अपने हाथ से पकौड़े बनाकर खिलाती थी. वो चाहे खाना हो ना खाना हो, फिर भी पकौड़े खाते थे. तो प्लीज मायावती जी, यानी कि कोई भी प्रॉब्लम सोल्व करना है तो वो सब जगह जाते थे. शरद पवार जी हो, मायावती हो, या कोई भी हो, विदिन यूपीए, नॉट ओनली विदिन यूपीए, यूपीए के बाहर का भी कोई अगर प्रॉब्लम है तो भी अहमद भाई सब जगह जाकर सॉल्व करते थे. ये जो आदमी है, मतलब मैडम की ओर से इनके आँख और इनका कान जो हम कहते हैं, इसे नहीं कहते, जो मैडम चाहती है कि ये प्रॉब्लम है जरा सॉल्व करिए, तो अहमद भाई वो प्रॉब्लम सॉल्व करते थे. ऐसे इतने पर्सनल रिलेशन थे कि मानो भाई, मानना है. तो अगर हम लास्ट एक महीने का अगर पॉलिटिक्स पर अगर हम नजर देखते हैं, तो आपको तो ये जानते हैं कि एक 23 लोग जो G23 कहते हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, इन्होंने एक पत्र लिखा था गांधी, सोनिया गांधी जी को, जो कि प्रेसिडेंट हैं. तो इनकी जो बैशिंग करनी थी, ये सब अहमद पटेल जी करते थे कि अब ये नहीं है और G23 वाले फिर से मार रहे हैं. तो आपको क्या लगता है कि कौन अब अहमद पटेल जी का जो जो जॉब था उसको कौन संभालेंगे, उनका रोल को कौन संभालेंगे अब गांधी परिवार के तरफ से? कभी कोई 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 गाड़ी कभी खाली नहीं रहती है. फिल अप द गैप हमेशा रहती है, लेकिन रियल रिप्लेसमेंट तो कभी नहीं होता. अब G23 की जो बात करती है, अहमद भाई तकरीबन एक महीने से पहले ही वॉज फिजिकली नॉट वेल. मेरे 2 महीने से टेलीफोन पर बात होती रहती थी, भाई दिल्ली आइए, कब मिलना है. तो बोला अभी मत आइए, कोरोना का प्रॉब्लम है, मैं आऊंगा दिवाली पर मिलूंगा, ऐसा होता रहता था हमारी बातचीत. लेकिन ये G23 वाला तो कांग्रेस इज द रियल डेमोक्रेटिक पार्टी. ऐसी डेमोक्रेटिक पार्टी मैंने हिंदुस्तान में कोई नहीं देखी जो रियल रियल डेमोक्रेसी विद इन पार्टी हो. यानी कि कोई कुछ भी बोले तो बोले, कोई बात नहीं, आइए बैठिए बात करिए. और मैं समझता हूँ कि ये G23 वाले भी अपने घर के लोग है, पराए नहीं है. वो मैडम गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका जी को भी कह सकते हैं कि ये भाई डायलॉग करिए, बात करिए सबसे, क्या प्रॉब्लम है सॉल्व करिए. यानी कि ये जो अहमद पटेल करते थे 1.5 महीने से या 2 महीने से, आखिर वो फिजिकली वॉज नॉट वेल, ही एडमिटेड इन द हॉस्पिटल
एक एक महीने पहले वहाँ 10-15 दिन रहे और थोड़ा वहाँ न रहते, जल्दी आते तो शायद मामला अलग होता, लेकिन ऊपर वाला तय करता है कब जिंदा रहना नहीं रहना। तो ये जो मामला है, तो अहमद भाई होते तो कम से कम प्रेस में लीक आउट नहीं होता। अगर प्रेस में लीक आउट होता तो प्लानिंग होता लीक आउट करने का, कि लीक आउट करना है तो विद प्लानिंग अगर लीक आउट करना है पॉलिटिकली तो अलग बात है। लेकिन अहमद भाई पटेल के ध्यान में आया और कोई प्रेस को लीक करे बात इज नॉट पॉसिबल। वो कहते हैं नहीं करना है, मतलब नहीं करना। ये तो तीसरा पत्र थे, इसके पहले भी दो पत्र थे, वो कभी प्रेस में नहीं आए। मतलब अहमद भाई उस समय फिजिकल ही होता फिट, लेकिन दो महीने से वो फिट नहीं रहे। और जब इनका कम्युनिकेशन भी इतना नहीं रहा और कोरोना का भी उनको जो प्रॉब्लम हुआ, इस हिसाब से मिलना करना भी बंद हुआ, इससे थोड़ा हाइप हुआ। लेकिन कोई ये विद इन पार्टी प्रॉब्लम है, इसमें से और कुछ नहीं होना है। ये एक घी के थाम में घी रहेगा, ऐसा मैं कहता हूँ। वगैरह जी, आपके अनुसार आप ये जो भूमिका निभाई थी अहमद पटेल जी ने कांग्रेस पार्टी में, अब उनके जाने के बाद कौन निभा सकता है? मैं सिर्फ आपके ओपिनियन पूछ रहा हूँ, ये जरूरी नहीं है कि वो सच निकले या नहीं निकले, आपके मन में क्या लगता है? देखिए, ये जो मामला है ना, ये नेचुरल रिलेशन होते हैं, नेचुरल यानी कि पार्टी के और भी अलग पर्सनल बॉडी लैंग्वेज एक दूसरे की, थिंकिंग एक दूसरे का, टू कन्वे द मैसेज टू अनदर ऑपोजिट, उसकी एक सिस्टम होती है। अभी मैडम सोनिया जी का स्वास्थ्य इतना अच्छा नहीं है, हो सकता है राहुल गांधी जी नए पार्टी के अध्यक्ष बने, यानी कि पूरी टीम, जब इंदिरा जी नहीं थी तो राजीव गांधी ने अपनी नई टीम बनाई, और वो नहीं रहे तो सोनिया जी ने नई टीम बनाई। अगर सोनिया जी पार्टी अध्यक्ष नहीं है और राहुल गांधी पार्टी अध्यक्ष बनते हैं तो नई टीम बनाएंगे, नई टीम में वो पुराने को रख सकते हैं, नए रख सकते हैं। राहुल गांधी क्या चाहते हैं, वो जो ज़्यादा रिजल्ट देगा इनको, वो ये रिप्लेस कर सकता है अहमद पटेल को। तो पार्टी प्रेसिडेंट, धन्यवाद जी। तो हम अब बिहार के चुनाव की रिजल्ट्स के बारे में एक नज़र डालते हैं। तो बिहार में अगर आप देखते हैं तो एक फ्रिंज पार्टी, मुस्लिम पार्टी जो है AIMIM, ओवैसी साहब की पार्टी, वो 5 सीट जुट चुकी है। और क्या आपको ये लगता है कि मुसलमान की जो एक वोट बैंक थी कांग्रेस को, वो उनके हाथ से धीरे धीरे फिसलते जा रही है इस तरह के छोटे छोटे पार्टीज के हाथ में? देखिए, हिंदुस्तान जो है ना, अभी भी कास्टिज्म में है, हिंदू मुसलमान, विद इन हिंदू जाट है, राजपूत है, यादव है, दलित है, महादलित है, विद इन मुसलमान बहुत कुछ है। लेकिन अगर टाइट कंपार्टमेंट वाला कोई भी कास्ट वाला आदमी होगा, लोग इसके पीछे जाते हैं। ये जो बीजेपी अगर ऑपोजिट पार्टी को नुकसान करना चाहती है, जिसकी ये वोट बैंक हो, चाहे वो लालू प्रसाद जी के वोट बैंक हो या कांग्रेस की वोट बैंक हो माइनॉरिटी, उसको डिस्टर्ब करने के लिए इनका उपयोग बीजेपी करती है। इनको ये मालूम नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं। आने वाले दिनों में दूसरे मोहम्मद अली जीना न हो, इसकी चिंता बीजेपी को करनी चाहिए। अपनी छोटी राजनीति के हिसाब से ऐसे टाइट कंपार्टमेंट वाले लीडर जो एकदम टाइट है, जिनका अपना छोटा पॉकेट है, और उस पॉकेट के हिसाब से राजनीति में आगे कहीं पैर रखने की चिंता कर रहे हैं और उसको बीजेपी सपोर्ट करती है, तो ये एक कमनसीब है देश के लिए। और ये तो हर जगह होगा, नॉट माइनॉरिटी। राजपूत हो गए तो इसमें भी होगा, टाइट कंपार्टमेंट वाला। अगर पटीदार है या यादव है या जाट भी है तो वही होता रहता है, नथिंग रॉन्ग इन इट। लेकिन टाइट कंपार्टमेंट नुकसान करता है। लिबरलिज्म, सेक्युलरिज्म जिसको हम कहते हैं, कम्युनिटी है, लेकिन उसका दुरुपयोग करना, टाइट करना, वो क्या समझते हैं हम है, ये जो चीज़ है ना, वो नुकसान करती है। चाहे 4-5 सीट इनको मिली, लेकिन देश को नुकसान होगा, माइनॉरिटी का नुकसान होगा, देश की राजनीति को नुकसान हो रहा है। ऐसा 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 डमी किसी को ऊंट नहीं बनाना चाहिए। बीजेपी ने इनको ऊंट बनाते हैं, ऊंट बनाकर 5 सीटें मिलेगी, अरे 7 भी मिलेगी, लेकिन वो देश का तो इरिपरेबल नुकसान होगा ना, वो आखिर बीजेपी भी भरपाई नहीं करेगी। तो आपका मानना है कि AIMIM इनकी टीम भी है, टीम भी पार्टी है बीजेपी की? नॉट बीजेपी जहां इनका उपयोग करना चाहती है वहां वो पहुंच जाते हैं। अच्छा, ठीक है। अगर उपयोग करना नहीं चाहती है वहां कोई बात नहीं, लेकिन जहां वो जाती है वहां वो पहुंच जाते हैं। तो मैं एक और जो चिंता करनी है वो चिंता बीजेपी करती है। हाँ, तो मैं एक और जात के बारे में मैं एक थोड़ा सा एक मेरा प्रश्न है। मैं ओवैसी साहब की तरह मैं भी हैदराबाद का हूँ,
और मैं आपको मैं हैदराबादी में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं हिंदी में बात करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं हैदराबादी में बात करूँगा तो आपको एक अलग से इंटरप्रेटर लाना पड़ेगा। तो मैं मेरी क्वेश्चन ये है सर जी कि ओवैसी साहब तो शिया हैं लेकिन जो इलेक्ट्रेट है बिहार में वो तो सुन्नी है, तो आपको ये नहीं लगा कि एक शिया को वोट देंगे वो लोग? ऐसा नहीं है, देखिए जब मुसलमान आता है तो शिया सुन्नी बाद में आता है, सुन्नी इज्म आता है तो एंटी शिया इज्म आता है, अगर शिया इज्म आता है तो एंटी सुन्नी इज्म आता है। और हैदराबाद सिकंदराबाद मैं तो इनके पिताजी पार्लियामेंट में हमारे साथ में थे, इनके घर भी गया हुआ हूँ, सिकंदराबाद में इनकी चाय भी मैंने पिया है, इस समय तो ये बहुत छोटे थे लेकिन ये वो भले आदमी थे, वो टाइट कंपार्टमेंट वाले आदमी नहीं थे, अपनी छोटी राजनीति के लिए वो समाज को एक अलग दिशा देना छोटे स्वार्थ के लिए वो नुकसान करेगा। और जब जब मुस्लिम आता है तो शिया सुन्नी मतलब दूसरे जो होते हैं पंजाब में जो है वो सब फिर एक हो जाते हैं एज अ रिलीजन, लेकिन जब विदिन सुन्नी तो और भी आता है, विदिन शिया एक्स और वाई होगा, हर जगह है, राजपूत है तो ओबीसी राजपूत है, दूसरा राजपूत है, पाटीदार है तो लेववा है, कड़वा है, चौधरी है, दूसरे है, ये सब जगह बायकास्ट तो सब जगह रहेगी, लेकिन अपना लार्जर इंटरेस्ट होता है तो सब एक हो जाते हैं, ये लार्जर इंटरेस्ट में शिया सुन्नी नहीं रहता है। समझ गया, धन्यवाद जी। तो मैं अब एक और थोड़ी सी शायद कठिन सवाल पूछने वाला हूँ आपसे। अब देखिए पिछले 2-3 साल से 4 साल से लगभग अहमद पटेल जी का नाम 2 बड़े स्कैम्स के साथ जुड़ गया है, और जिसमें आप उनके हेल्पर्स को, उनके जो नीचे काम करने वाले हैं उनको रेड भी हुआ है, थोड़े अप्रूवर भी बन गए हैं, जिस तरह से एक 5,000 करोड़ का एक स्कैम है जिसमें वो माना जा रहा है कि वो पैसे नाइजीरिया को साइफन किए गए, और अगुस्ता वेस्टलैंड में भी उनका नाम है, तो इस तरह के जो घोटालों में उनका नाम जो आया है, क्या ये तो वो अपने आप को इनसे छुड़वा नहीं सके? आखिर तक इतना बोलते रहे कि अगर ये प्रूव हो गया तो मैं राज्यसभा से त्यागपत्र दे दूंगा, लेकिन अब देखिए इंडिया में जो कोर्ट सिस्टम है तो टाइम लगता है होने में, लेकिन ये अपने आप को इनसे जुड़ा नहीं निकाल सके, अपने सेपरेट नहीं कर सके, तो ये कैसा, ये ऐसा क्यों, कैसा हुआ ये? देखिए ऐसा नहीं है, नाम किसी का किसमें भी डालो वो तो इजीली है, जस्ट टू एलिगेशन किसको पर करना है इज अ वेरी इजी मैटर, और एलिगेशन अगस्ता लैंड वाला मामला हो, दूसरा अपने पुत्र के बारे में, अपने दामाद के बारे में, लेकिन सब जगह लॉज आर देयर, ईडी सीबीआई आईटी जो भी है वो तो पॉलिटिकली एक दूसरे का वो साधन है किसी को बदनाम करने के लिए, लेकिन बदनाम के बाद क्या हुआ, आप फांसी दे दो सबको, कोर्ट केस चलाओ, जो भी कराओ, वो नहीं करना है, बदनाम करना है वो मीडिया में देना है, लेकिन बाद में क्या हुआ, आईटी की रेड हुई, सीबीआई की रेड हुई, ईडी की रेड हुई, बाद में क्या हुआ, बाद में कुछ नहीं, तो बाद में तो कुछ होना है ही नहीं, क्योंकि उसमें तो कोर्ट केस चलेगा, कोर्ट में अगर गवर्नमेंट चाहे तो 6 महीने में कोर्ट केस चलाकर फैसला कर सकती है, स्पेशल कोर्ट है सीबीआई की, सबकी कोर्टें अलग अलग है, अगर गवर्नमेंट का पास पूरा रिकॉर्ड है लगा दीजिए इनको, कभी ये मामला है वो नहीं है, बदनाम करने के लिए ये जो सबका ईडी का सीबीआई का आईटी का उपयोग दुरुपयोग गवर्नमेंट करती है, ये ठीक है कि वो जिसको हम पोपट कहते हैं भाई सीबीआई है वो है वो, लेकिन रेड होने के बाद क्या हुआ, रेड में क्या मिला, क्यों एक्सपोज किया गया किसी के ऊपर, ये जो मामला है ना बाद में वो ट्रांसपेरेंसी नहीं है, इसमें भी पूरी ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, रेड करिए तब भी आप पूरा पूरी वीडियोग्राफी करिए, उसके बाद कहाँ पहुँचा वो भी बताइए, कुछ मिला नहीं मिला वो भी करिए, नहीं मिला है तो कहिए कि वी आर सॉरी, मिला तो कहिए कि ये मिला है और इसके लिए इसके ऊपर केस चलेगा, ये नहीं होता है, होना चाहिए गवर्नमेंट टू डिसाइड, और गवर्नमेंट तो स्ट्रांग है आजकल 6 साल से चल रही है, आई थिंक रॉन्ग एनी, अगर करना है तो इनको 2 साल तो बहुत हो गए, 3 साल बहुत हो गए, 5 साल बहुत हो गए, 5 साल में तो करिए, लेकिन बदनाम करने के किसी की प्रेशर है, पॉलिटिकल प्रेशर करके किसी को कैरियर खराब करना है तो अलग बात है। मैं आपकी बात से पूरी तरह से सहमत हूं, क्योंकि पी गुरुज ने काफी घोटाले बाहर निकाले हैं, लेकिन अभी तक अनफॉर्चुनेटली एक अभी केस का अभी अंतिम यानी के लॉ लीगल वो क्या है, कहते हैं ये लॉजिकल एंड नहीं हुआ है, इस बात से मैं भी आपके साथ सहमत हूँ, मैं सिर्फ यही पूछ रहा था कि इनका नाम इनके साथ जुड़ा हुआ है और उसको वो अपने नाम को नहीं निकाल सके कि ये नहीं है, यानी कि मैं मेरा
कहने का मतलब यह था कि बैंक अकाउंट्स में भी माना प्रूव किया गया कि इनका नाम है, लेके जैसे कि अगुस्टा वेस्टलैंड में वो जो एक बंदा आया है अभी, वो दुबई से लेकर आकर यहाँ पर बिठाया गया है, उसको उसने तो लिखा है हाथ से, अपने हाथ से लिखा है कि एपी को इतने पैसे दिए गए, तो उसका ये वो उसको अभी ही कुड नॉट प्रूव दैट इट वाज नॉट हिम, इसका मैं कह रहा हूँ। खैर वो छोड़िए, अब मैं आपकी बात मान रहा हूँ कि अगर जब तक अदालत, उच्च अदालत फैसला नहीं देता, तब तक हम ये नहीं कह सकते कि किसी का हाथ है कोई स्कैम में, तो मैं वो बात मानता हूँ, कोर्ट हैज टू डिसाइड। तो अब लिखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सर जी, इनकी जो राज्यसभा की जो इलेक्शन हुई थी, जब ये चुने गए राज्यसभा के लिए गुजरात से, इसमें काफी चीज कुछ ठीक से नहीं लगे, आपका क्या मानना है, क्या हुआ उस टाइम पर? उसमें जो पहले आपने बताया उसमें मैं इतना कहूंगा कि ये जो नाम आया उसमें तो बीजेपी के लोगों का नाम भी बहुत लोगों की डायरी में मिला, इनको इतने पैसे दिए, इतने पैसे दिए, बहुत लोगों के नाम है, बीजेपी के लोगों का नाम भी मिला है, मतलब कि ये नाम तो आता जाता रहता है। राज्यसभा का इलेक्शन हुआ, इसमें इनके करीबी दोस्त थे और हमारे समधी थे, बीजेपी ने इनका सिलेक्शन किया और अहमद भाई के दोस्त थे, काफ़ी नज़दीक थे वो, उस समय अहमद भाई खुद एक कंटेस्ट करने के इंटरेस्ट में नहीं थे, नहीं ये बहुत हो गया, लेकिन सोनिया जी वॉन्ट्स हिम इन राज्यसभा, तो कहा कि आपको कंटेस्ट करना है, तो कंटेस्ट करने में बीजेपी ने कुछ लोगों को, कांग्रेस के MLAs को एंटी पार्टी वोट करने के लिए जो भी व्यवस्था की होगी, हमने कन्वे किया अहमद भाई को कि ये लोग जा रहे हैं कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में जा रहे हैं, जरा इनको संभालिए, इनका कहना था कि अगर कांग्रेस में रहना है और वोट भी नहीं देना है तो जाने दीजिए बीजेपी में, कोई बात नहीं। ऐसा करते करते 10-12 लोग चले गए, इसलिए उसमें नुकसान हुआ, और मैं समझता हूँ वो तो अभी कोर्ट मैटर भी है और अभी तो केस भी पूरा हो गया, वो रहे ही नहीं 2-3 साल शायद रहे, इसलिए वो एक बीजेपी की रणनीति के हिसाब से कांग्रेस के MLA को तोड़कर लाना, अभी भी 8 विधायक कांग्रेस के तोड़े और एक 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 राज्यसभा की सीट ले गए और इनका बाई इलेक्शन भी हुआ, उसमें कंबाके से सब बीजेपी के लोग जीते, तो होता रहता है। अब आपकी पार्टी के बारे में बात करते हैं वगैरह जी, तो जो आपकी जो नई पार्टी आप खोलने की प्रोसेस में है, प्रजाशक्ति डेमोक्रेटिक पार्टी, क्या एक पूरे गुजरात के सीट्स में लड़ेगी या क्या आप इसको एक कोएलिशन की तरह से देख रहे हैं कांग्रेस या किसी और? मेरा अपना अभी होमवर्क हो गया है, जैसे थोड़े दिन के बाद सिंबल अलॉट होगा तो पार्टी लॉन्च करेंगे, गुजरात के सब जिलों के पदाधिकारी तय किए हैं, जितने फ्रंटल है, महिला, यूथ, किसान, सबका नाम तय है, और लोकल सेफ इलेक्शन जितने भी है, तहसील पंचायत, जिला परिषद, मतलब नगर पालिका, महानगर पालिका, सब में अभी होमवर्क तैयार है, टेक्निकलिटी बाकी है, बाकी जो भी होमवर्क करना चाहिए, चाहे इलेक्शन दिसंबर में हो, जनवरी में हो, फरवरी में हो, वी आर रेडी टू कंटेस्ट ऑल द सीट्स मोस्ट प्रोबेबली, कई कैंडिडेट नहीं मिलता है अलग बात है, ऐसा नहीं होगा, होमवर्क हुआ है, सबको जिम्मेदारी दी है और काफ़ी अच्छे लोग, यूथ नए लोग, ये भी नहीं वो भी नहीं, तो आप ऐसा मतलब करके आते हैं लोग। आपने आपका कीमती वक्त निकालकर हमसे हमारे साथ संभाषण किया, इसके लिए हम आपके आभारी हैं, बहुत बहुत धन्यवाद वगैरह जी। तो अब इस हैंगआउट को मैं संपूर्ण करना चाहता हूं, अगर आप कुछ संदेश देना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को तो आप ज़रूर दे सकते हैं, उसके बाद हम इस प्रोग्राम को संपूर्ण करेंगे। थैंक यू वेरी मच, आपको हमने बुलाया, हमारे साथ बातचीत की, कई शायद लैक्स ऑफ पीपल वर वॉचिंग दिस काइंड ऑफ आवर कन्वर्सेशन, इसमें किसी को और भी कोई कंप्लेन हो, कोई बात रह गई हो तो आपको वो कन्वे करे, और आप कभी भी हमको कन्वे करके उसका जवाब भी हम दे सकते हैं, हम पब्लिक लाइफ में है, पूरी ट्रांसपेरेंसी लाइफ जिंदे रहते जीते हैं, और अहमद भी के बारे में जो भी है, मैं 4 घंटा रहा इनके वहाँ, जब सुपुर्द खाक किए गए, अपने माता पिता की कब्र के पास ही कब्र खुदवाई, और बहुत ट्रेजिक मामला था, 42-42 साल के इन्होंने कहा कि दिवाली के बाद मैं आऊँगा, इस रूप में वो आएंगे तो हमको पता नहीं था, वो आए और मतलब आए ऐसे ही, जस्ट इनका बॉडी देखा हमने तो बहुत दुख हुआ, इसलिए कोई भी श्रोताजन जो भी हो, इनको कोई भी क्वेरी करनी हो, आप ज़रूर आपके माध्यम से हमको पूछे, फिर से हम आपको जवाब देंगे, और आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमको आपके माध्यम से सबसे बात करने का मौका दिया। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच एंड नमस्कार सर। थैंक यू। ओके।